अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट ज़ीशान रफ़ी को आप देख रहे हैं शान इन कोरिया। इस वक्त जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं मौजूद हूँ बैंकॉक के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे और यहाँ से मेरी फ़्लाइट जो है वो तकरीबन 10:45 में मैं लैंड करूँगा सुबह के 6 बजे। और यहाँ पे मेरा स्टे था 17 घंटे। सोशल मीडिया यूज़ कर रहा था, वहाँ पे मैंने देखा कि बहुत से लोग जो वो इस तरह ही थोड़ी बहुत ही व्लॉगिंग करके काफ़ी फेमस हो चुके हैं और काफ़ी उनको फीडबैक और अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी शुरू करूं और मैं अपने व्यूवर्स के लिए लाऊंगा साउथ कोरिया के डिफरेंट प्लेसेस की डिफरेंट खूबसूरत वीडियोस और इंफॉर्मेटिव वीडियोस। जैसे मेरे लिए एक चैलेंज है, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा इस चैलेंज को जो है वो एक्सेप्ट करूँ और कामयाब हूँ। शराब की दुकानें और लोगों के शराब ख़रीदने के बहाने नहीं ख़त्म हो सकते। फिर ड्राई फ्रूट आ गया, और ये वो ड्राई फ्रूट नहीं है जो हम पाकिस्तान में खाते हैं। अखरोट नहीं है, बादाम नहीं है, पिस्ता नहीं है, ये सिर्फ फ्रूट्स को ड्राई किया हुआ है, वही ड्राई फ्रूट है। कुछ बहुत टच मिलेगा आपको। आलमंड वगैरह रखे हुए हैं यहाँ पे इन्होंने डिफरेंट फ्लेवर्स में, हनी में डिप किए हुए, फ्राई किए हुए, साल्टेड, रोस्टेड। यह है थाई मसाज सेंटर में आप ज़्यादा दौरानी है आपका स्टे का, तो यहाँ पे आप स्टे कर सकते हैं। आपके 1-2 घंटे में आप जनाब थाई मसाज कराएं, रिलैक्स फील करें। 1 मिनट गोरमे और डेयरी क्वीन, हर दुकान अपना टेस्ट। अमेजिंग, जस्ट से अमेजिंग। चलो जी, अपन लिफ्ट तो थले जाते हैं तो आप E3 ते जाके स्टॉप लेंगे हैं। अपनी लिफ्ट ऊपर आ रही है। तो हम असी जावांगे थले सेकंड ते क्लोज कर देंगे। लो जी, आप आ गए सेकंड फ्लोर पे, अब कर दे। हाँ जी बिल्कुल, सॉरी, असी चले गए सी गलती नाल 2 ते जाना सी 3 ते सी। लो जी, हम असी सही आ गए। आर्मी गेम की टीम जा रही है किधरे, आई डोंट नो कितने, बट जा रही है। एयरपोर्ट की जो सिचुएशन है, अब ये मैं वाईफाई यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, एयरपोर्ट पे फ्री। और कल जब मैं लाहौर से आया हूँ तो वहाँ पे मुझे एक चीज़ डाउनलोड करनी थी और उसके लिए मुझे अपने बाकी के दोस्तों से मिन्नत समाज करनी पड़ी कि मुझे हॉटस्पॉट शेयर कर दे, क्योंकि मेरे पास लोकल सिम नहीं थी। हाँ सॉरी, सिम थी लेकिन उस पर नेट नहीं चल रहा था। ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि घर पे वाईफाई चल रहा था, इसलिए तो इस तरह मैंने महसूस नहीं किया कि मुझे ज़रूरत होगी। लेकिन जब मुझे उधर थोड़ी सी लेनी पड़ी, हेल्प मांगना पड़ा मुझे, तो मुझे बहुत ऑकवर्ड फील हुआ, क्योंकि वहाँ पे हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर अलामा इकबाल पे आपको फ्री वाईफाई की कोई सहूलत मुयसर नहीं है। यह है जी फ़्लाइट नंबर TG688। आपको करीब से भी दिखाता हूँ। हाँ, इंजन जा रहे हैं TG688 से E3 जो हमारा टर्मिनल है, और 10:35 पर जो है शेड्यूल टाइम है इसका। और इस स्केड्यूल के साथ हम इंशाल्लाह जाएंगे और सुबह के 6 बजे लोकल टाइम कोरिया के हम लैंड करेंगे वहाँ पे इंशाल्लाह। तरफ रवाना हो रहे हैं और ये हमारी बोर्डिंग मुकम्मल हो चुकी है। ये हम सीधे जा रहे हैं और आप देखते जाएं। Good evening, 59H. Good evening, sir. Thank you. On the other side. Welcome, thank you very much. 59H. Not you, 59H. पीछे जाना पड़ेगा काफ़ी।
59 बहुत पीछे है जी। 59 दिस इज 50 9 सीट्स और पीछे जाना पड़ेगा। 59 प्लीज। थैंक यू वेरी मच। ओह आज तो मैं टेल पे बैठा। ओके ये जी 59 आ गई और ये बिल्कुल टेल है। इसके पीछे तो कोई सीट नहीं और कोई क्लास नहीं है, ये लास्ट क्लास है। लगेज रखते हैं, यहाँ पे भी जगह है मगर मैं पीछे रखूँगा क्योंकि पीछे कोई और नहीं है सामान, इसलिए इसमें महंगे हैं, बड़ी एहतियात के साथ रखने पड़ेंगे। ऐसे सुकून के साथ रखिए आराम से। ये साथ लगा दिया, इसके आगे दूसरा इसको रखता हूँ तो आ गया ये। और मेरे ख्याल से इसको बंद कर देना बेहतर है क्योंकि मज़ीद कोई चीज़ रखी तो मैंगो फंस जाएंगे। ओके इसको मैंने क्लोज कर दिया। हाँ जी ये हमारे आगे स्क्रीन है एंटरटेन के लिए। यहाँ पे आप सॉन्ग सुन सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं और फिल्म्स भी हैं कुछ इसमें। 59H सीट नंबर है, ये फ्लाइट नंबर है TG 688 बैंकॉक टू सॉल। और ये विंडो सीट है, भाई सब बैठे हैं, ये पाकिस्तानी हैं। अगर कोई नहीं आएगा तो पीछे वाली सारी सीटें खाली हैं, वहाँ पे इंशाल्लाह ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ชมการสาธิตและปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญลักษณ์และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please study the following demonstrations, procedures, and signs in the overhead compartment or under the seat in front of you. Do not place them on your lap, in the aisle, or at the emergency exit. Please fasten your seatbelt low and tight at all times while seated. Or seat when the seatbelt sign is on. This is how to release your seatbelt. อุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Prior to takeoff and landing, please stow all seat components. ที่อยู่ในระดับตรง Open the window shade and adjust your seat to a fully upright position. During takeoff and landing, all electronic devices must be turned off. Flight mode ค่ะ Mobile phones can be used the entire flight when set to flight mode. Have you drop your electronic device under your seat? Do not adjust the seat. Please call the cabin attendants for help. Smoking, including electronic cigarettes, is strictly prohibited in the cabin and lavatories. Also, tampering with or disabling smoke detectors in the lavatories is strictly prohibited. In case of an emergency, the oxygen mask will be released automatically. กระตุกสายเพื่อให้ระบบออกซิเจนทำงาน To stop the oxygen flow, pull down the mask. Put the mask over your nose and mouth. Tighten the strap and breathe normally. Wear it until further notice. สวมให้ตัวเองก่อนแล้วจึงค่อยช่วยเหลือผู้อื่น Put the mask on yourself first before helping others. ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้ Your life vest is stored under your seat or where otherwise indicated. In case of an emergency, remove the life vest and put it over your head. เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้าแล้วดึงสายรัดให้กระชับ Secure it by hooking the ring and tighten it by pulling the loose ends. ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบินดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม Pull the tab to inflate your life vest just before exiting the aircraft. If the inflation system fails, inflate the life vest by blowing into the tubes. Pulling this tab, the light will illuminate automatically when in water. Infant life vests are also available on every flight. These are the bracing positions in case of an emergency landing. โปรดสังเกตเครื่องหมายทางออกฉุกเฉินใกล้ตัวท่าน Please notice the nearest exit sign. In case of an emergency, the light will lead you to the exit. Leave your belongings, remove high-heeled shoes, and proceed to the nearest exit, which may be behind you. Should you require further assistance, please contact a cabin attendant or study the safety instruction card in your seat pocket. Thank you for your attention. We are pleased to provide a Royal Orchid service. We hope you enjoy and have a pleasant flight.
अल्हम्दुलिल्लाह 6:10 पे इंचियन एयरपोर्ट पे लैंड कर गया था और अभी मैं जो है अपने घर की तरफ जा रहा हूँ और इस ट्रेन में बैठा हूँ। ये नॉन स्टॉप ट्रेन है। ये ट्रेन मुझे डायरेक्ट एयरपोर्ट से उठा के सीधा साउथ स्टेशन लेके जाएगी। वहाँ से मैं चेंज करूँगा और अपने घर पहुँच जाऊँगा इंशाल्लाह। तो मैंने सोचा आपको मैं थोड़ा सा आउटसाइड का व्यू दिखा दूँ। माशाल्लाह वो मौसम बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है। ग्रीनरी चेक करें आप, आउटसाइड का वेदर चेक करें। और है तो सनी वेदर बट काबिल दीद है और सुबह का मौसम है और सुबह का एनवायरनमेंट बना हुआ है बाहर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये नॉन स्टॉप ट्रेन है और ये सिर्फ इंटरनेशनल टर्मिनल 1 से बैठकर आपने सीधा साउथ स्टेशन जाकर उतरना है। रास्ते में कहीं भी कोई स्टॉप नहीं करती है। दूसरी ट्रेन जो वो ऑल स्टॉप ट्रेन होती है। Attention please, this express train provides drinking water and habitat cleaner tissue. If you're 말씀드리겠습니다. 우리 열차는 검암역 자곡 구간을 현재 서행 운행 중에 있습니다. 열차 경계 참고하시기 바랍니다. 구간을 서행으로 통과 중에 있습니다. 열차 경계 참고하시기 바랍니다. दूसरी ट्रेन जो जा रही है ये क्रॉस कर रही है ऑल स्टॉप ट्रेन है। ये देखें, ये एक स्टेशन आया, यहाँ पे ये नहीं रुकेगी। सीधा जाके साउथ स्टेशन से स्टॉप करेगी। ਅੱਧੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਈਵੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹਾਈਵੇ ਤੇ ट्रैफिक जी वो भी नाल जा रही है और साथ साथ ट्रेन भी जा रही है। कैसा खूबसूरत नज़ारा है। हाईवे वाले ट्रेन एंजॉय कर रहे हैं और ट्रेन वाले हाईवे में खूबसूरत। यहाँ पर एग्रीकल्चर फील्ड आपको नज़र आ रही है। आबो हवा ताज़ा है। एक हसरत है कि अपने मुल्क में ऐसे ही तरक्की कर जाए और इतना रस्म ज़ब्त और इतनी सफाई सुथराई के साथ पूरा निज़ाम चले मुल्क पाकिस्तान का। और दुआ गवाएँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने मुल्क की इज़्ज़त और वक़ार में बुलंदियाँ अता फरमाए और उसको ऐसी तरक्कियाँ अता फरमाए कि निज़ामी अदल होगा, इंसाफ होगा और इस तरह का एनवायरनमेंट होगा। बुलंदों वाला अमारात। और उम्मीद है आप सब खरीद से होंगे और अब तक के लिए इतना ही। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर। गुड बाय।